तो मैं ना आज आया हूँ चिश्तियाँ। यहाँ पे ना नेट कैफ़े बना है, वसीम नेट कैफ़े। तो मैंने यहाँ पे टाइपिंग करने के लिए आया हूँ क्योंकि मेरा एक टेस्ट है उसके लिए। पहले मेरी 40 तक स्पीड हो गई थी, अब देखते हैं कितनी स्पीड है, तो आप भी चेक करें। ट्वेंटी एट स्पीड आई है। ये बहुत ज़्यादा हार्ड थे इसके बटन।